हेलो एंड वेलकम टू फूड फाइट, जहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़। और आज की हमारी सुपर टेस्टी रेसिपी एक ऐसी डिश है जो कि आप सर्दियों में इसे बनाकर गर्मा गर्म पियो रात में। तो क्योंकि अभी वायरल बहुत ज़्यादा फैल रहा है और अभी विंटर्स में आपको पता ही है सर्दी जुकाम कितना हो जाता है, बच्चों को बड़ों को सबको ही। तो आप ये वाली डिश ट्राई करो, बहुत ही हेल्दी है और साथ में सर्दी जुकाम को भी बहुत ही जल्दी से भगाएगी। तो इसके लिए मैंने बाजरा लिया है। जी हाँ, बाजरे की ये कुटिया राबड़ी हम बनाने वाले हैं। तो बाजरे को मैंने मिक्सी में इस तरीके से पीस लिया, मतलब थोड़ा-सा दरदरा रखा, थोड़ा आटा भी बन गया इसका, ऐसा कुछ मैंने इसको पीस लिया है। अब हम क्या करेंगे, लेंगे छाछ। तो यहाँ पे तकरीबन मैंने 1.5 लीटर के करीब छाछ ली है और इसको हम गैस पे चढ़ा देंगे गरम होने के लिए। और जैसे-जैसे ये गरम होती जाएगी इसमें हम ये कुटा हुआ बाजरा डालते जाएँगे। तो 1.5 लीटर छाछ में तकरीबन 1 कप जितना हमें ये कुटा हुआ बाजरा लेना है। तो क्योंकि ये कुटा हुआ टाइप बाजरा हम इसमें ले रहे हैं, तो इस डिश को हम बोलते हैं कुटिया राबड़ी। तो ये राजस्थानी डिश है, बहुत ही ज़्यादा फेमस है और सर्दियों में इसको खाने से आपकी जो जुकाम है, खांसी है, वो सब एकदम ठीक हो जाएँगे और आप एकदम हेल्दी-हेल्दी महसूस करोगे। हम तो भई बहुत बनाकर ये खाते हैं, इनफैक्ट पीते हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है हमको तो। आप भी ज़रूर इसको ट्राई करना, बच्चों को, बड़ों को, सबको देना। अभी देखो इसको एकदम चलाते रहना है जैसे बाजरा डाल रहे हैं हम, क्योंकि आटा जो है वो नीचे बैठ जाएगा तले में और छाछ फट जाएगी अगर आप नहीं इसको चलाओगे। तो जब तक एक उफान नहीं आ जाता इसमें, इसको चलाते रहेंगे। और अभी देखिए उफान आ गया, तो अभी हम क्या करेंगे, इसको काफ़ी अच्छे से हमें पकाना है। पकाते-पकाते आप देखोगे बीच-बीच में कि ये कुछ ऊपर इस तरीके से बन रहा है, तो इसको हमें हटाते जाना है, क्योंकि जब अब बाजरा हम पीसते हैं ना तो उसके जो छिलके हैं वो रह जाते हैं इसमें। तो इस वजह से पहले तो क्या होता था ना, जैसे गाँव में जब बनाते थे तो बाजरे को भिगो के और फिर उसको कूट कर बनाते थे, तो उसका छिलका जो है वो निकल जाता था। बट आजकल मिक्सी का ज़माना है, तो छिलका क्योंकि इस तरीके से नहीं निकला तो वो बार बार ऊपर जब आए तो आप उसको हटाते जाओ और फिर ये डिश तैयार हो जाएगी। इसके साथ इसमें मैंने नमक डाला है। नमक के साथ आप चाहो तो थोड़ी-सी कुटी हुई काली मिर्च भी डाल सकते हो। काली मिर्च का पाउडर इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट देगा। तो बीच-बीच में देखिए इस तरीके से हम चेक कर लेंगे कि बाजरा जो है वो पका है कि नहीं। अगर बाजरा पक गया तो हमारी जो ये कुटिया राबड़ी है वो तैयार हो जाएगी। तो अभी देख सकते हो आप, ये और ऊपर आ रहा है थोड़ा-थोड़ा, तो इसको भी हम हटा देंगे और हमारी जो कुटिया राबड़ी है वो देखिए बनकर तैयार हो गई है। बस गरमा-गरम पिएँगे। गैस बंद कर दी है मैंने और ये बिल्कुल रेडी है। और गरमा-गरम इसे सर्व करें। आप चाहो तो थोड़ा-सा और टेस्ट बढ़ाना चाहो तो इसमें कटे हुए प्याज़ भी आप डाल सकते हो और बस बिल्कुल रेडी है ये। एन्जॉय करें इसे और मुझे बताएँ आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि ऐसी टेस्टी-टेस्टी रेसिपीज़ आपको मिलती रहें। थैंक यू, बाय-बाय।